आज के दिन 30 अगस्त को हैमस्टर कॉम्बैट में जो हमारा डेली साइफर मोर्स कोड है वो है हमारे पास होमी। तो सिंपली हम लोग अपना मोर्स कोड जो है बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आप लोगों ने सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना है और बेल आइकन पर क्लिक कर देना है और नीचे दी हुई वीडियो को आप लोग ज़रूर से देख लेना, क्योंकि भाई यहाँ पर एक और एयर ड्रॉप है जो कि आपको सितंबर के मंथ में ही देखने को मिल सकता है। तो आप लोगों ने इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लेना है अगर आपको अच्छा प्रॉफिट चाहिए, ठीक है। तो भाई आज का जो हमारा मोर्स कोड है वो है होमी। तो एच का कोड है डॉट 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 डॉट, ओ का कोड है डैश डैश डैश, एम का कोड है डैश डैश, आई का कोड है डॉट डॉट, ई का कोड है डैश। तो सिंपली यहाँ पर आपका होमी जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और इससे आपको 1 मिलियन कॉइंस देखने को मिल जाएंगे। तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना और बेल आइकन पर ज़रूर से क्लिक कर देना।